یہ لو ابا وہاب، یہ تم خود ہی رکھ لو۔ کیا تم مجھ سے یہ تحفہ نہیں لو؟ جس چیز کا مجھے پتا نہیں اس کا قبول کرنا حماقت ہے۔ یہ میرا امامہ، جوتے اور چادر ہیں۔ کیا میں امیر ہوں جو تم چاہتے ہو کہ مجھے دے دو؟ تم میرے چچا زاد ہو اور اپنوں کے ساتھ نیکی کرنا اچھا ہوتا ہے۔ کاش تم یہ نیکی کسی اور کے ساتھ کرتے میرے آقا۔ کیوں ابا وہاب؟ کیونکہ اوروں کو اس کی زیادہ ضرورت ہے میرے آقا۔ میرے پاس ایسے جوتے موجود ہیں جو میرے پیروں کو سنگریزوں سے محفوظ رکھتے ہیں، اور یہ امامہ ہے جو دھوپ سے میرے سر کو بچاتا ہے، اور میرے پاس ایک لمبی چادر بھی ہے۔ لیکن میرا یہ تحفہ تمہارے لیے ہے، کیا تم اپنے بزرگ کے تحفے کو رد کر دو گے؟ یہ کیسی خلافت ہے کہ جس کے تحفے امامے، جوتے اور چادر پر ختم ہو جاتے ہیں؟ اب وقت آ گیا ہے کہ میں اپنے دل کے راز بیان کر دوں۔ کون سے راز ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ ایک مرغی کی دکان کھولوں۔ مرغی خریدنے کے لیے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ ارے یہ ہے نا میرے پاس۔ ایک درہم کے ساتھ؟ بہلول، اے ابا وہاب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے تم سے ایک کام ہے۔ بتاؤ کیا کام ہے تمہیں؟ مجھے 5 ٹوکریاں چاہیے۔ 5 ٹوکری کس لیے چاہیے؟ میں نے اپنی زمین کی کچھ چیزیں اس میں رکھ کر بیچنی ہیں۔ چیزیں رکھ کر بیچنی ہیں۔ کیا 3 ٹوکریاں کافی نہیں ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر کم ہیں تو نہ ہونے سے تو بہتر ہیں۔ لاؤ مجھے دو۔ کتنے پیسے دے دوں اس کے؟ ان کی قیمت تمہاری زمین کے محصول کی کچھ مقدار ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے قبول ہے۔ خدا تمہارے کاروبار میں برکت دے۔ آٹا اور کشمش ہے تمہارے پاس احساس؟ آپ کو کیسے پتا چلا آقا؟ کیا تمہیں میری ہوشیاری پر کوئی شک ہے؟ نہیں جناب، مجھے بالکل شک نہیں آپ کی ہوشیاری پر۔ جناب سچ پوچھو تو مجھے بہت تعجب ہے کہ تم پہلی مرتبہ کسی دکان سے سودا لے کر اس کے پیسے دے رہے ہو۔ برا نہیں مانو ساتھ، کیا تم اب تک ایسا نہیں کر رہے تھے؟ میں تمام امور میں صرف قاضی سے ہی ڈرتا ہوں۔ میں خدا کے حکم کو اس کے بندوں پر جاری کرتا ہوں احساس۔ میرا مطلب آپ نہیں تھے، قسم کھاتا ہوں میرا مطلب آپ نہیں تھے۔ مجھے اب تک سمجھ نہیں آیا کہ تم کیسے مرغی کی دکان 1 درہم سے کھولنا چاہتے ہو۔ کاروبار ایک ہی مرغی سے شروع ہوتا ہے۔ تو مجھے انتظار کرنا ہوگا کہ ایک مرغی سے دکان کب کھلے گی؟ تم عورتیں کس قدر بے صبری ہوتی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جناب کہو کیا چاہتے ہو؟ یہ جو میرے ہاتھ میں ہے اس نے مجھے حیران کر رکھا ہے۔ بتاؤ کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ میں اس لیے آیا ہوں کہ آپ مجھے پریشانی سے نکال دیں۔ اوہ کیا عجیب و غریب صبح ہے، بتاؤ کیوں پریشان ہو؟ یہ درہم جو میرے ہاتھ میں ہے نہ کوئی قیمت رکھتا ہے کہ میں اس کو اپنے ہاتھ میں رکھوں، نہ اس قدر بے قیمت ہے کہ اس کو پھینک دوں۔ اس لیے میں نے اس کو سنبھال کر رکھا ہے، شاید کبھی میرے کام آ جائے۔ اب اور پریشان مت ہو کہ ابھی کی ابھی تمہاری حاجت پوری ہو جائے گی۔ بھاگ میرے گھوڑے، بھاگ میرے گھوڑے۔ ابا وہاب، ابا وہاب، کیا چاہتے ہو؟ تمہارے لیے خوشخبری ہے۔ تمہارے جیسے لوگ کبھی خوشخبری نہیں دیتے بلکہ بری خبر سناتے ہیں۔ میں نے سنا ہے بہت جلد خلیفہ تمہیں اس علاقے کا امیر بنا رہا ہے۔ پھر تمام گدوں اور خچروں کو جمع کرو،
کیوں تمام مخلوقات میں تم نے جانوروں کو چن لیا؟ ہاں اس لیے کہ وہ جانور زیادہ وفادار ہوتے ہیں اور انسانوں کی اطاعت کرتے ہیں. یعنی تم جانوروں کے امیر بنو گے؟ ہاں اور آج سے تمہیں بھی میری اطاعت کرنا ہوگی، سمجھے؟ چل میرے گھوڑے چل، میں تمہیں مار ڈالوں گا، ایک دن تمہیں مار ڈالوں گا. کیا یہی تمہاری دولت ہے مزاحم؟ یہ چوزا بہت جلد مرغی بنے گا اور مرغی سے بہت سے انڈے ہوں گے، اس کے پر اور گوشت بھی ہیں، تو ہمارے لیے کوئی بوجھ نہیں ہوگا. اچھا اس کو کھلاؤ گے کیا؟ ابراہیم کی زمین سے اس کے لیے غذا لاؤں گا، اس کی پرورش کی جگہ بھی وہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ ابراہیم کی زمین. تم پھر اپنی انگلیاں گن رہے ہو مزاحم؟ بتاؤ سب کچھ اپنی جگہ پر ہے؟ میں نتیجے پر پہنچ رہا تھا، میں نتیجے پر پہنچ رہا تھا. نتیجے سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں اپنی دکان کی مرغیوں کو گن رہا تھا. کون سی مرغیاں؟ ہمارے پاس ایک سے زائد مرغی نہیں ہیں. اگر مجھے گننے دیتی تو میں تمہیں نتیجے سے آگاہ کرتا. بتاؤ مجھے تمہارے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ اچھی طرح سنو، خوب اچھی طرح سنو میں کیا کہہ رہا ہوں. ابھی ہمارے پاس ایک مرغی اور پانچ انڈے ہیں. کچھ دنوں بعد 15 انڈے ہو جائیں گے. 15 انڈے بننے کے بعد ہماری مرغی ان پر بیٹھے گی. اچھی طرح سنو، پھر انڈوں سے بچے نکلیں گے، سب بڑے ہو کر انڈے دینے والی مرغیاں بنیں گی. خوب اچھی طرح سنو میں کیا کہہ رہا ہوں. اور اس دن میری خواہش ہوگی کہ ایک مہربان بیوی ہو جو میری مدد کرے، سمجھی؟ ان دمبوں کو دیکھیں میرے آقا. اوہ انہوں نے کیا ہمیں نہیں پہچانا؟ پہچان لیا لیکن نظر انداز کر دیا. واہ او اس پر، یہ میرے چنگل سے ایک دفعہ بھاگا تھا لیکن بہلول نے اس کو بچایا تھا. کیا کہا؟ ٹھیک ہے اب آپ کی باری ہے میرے آقا، تشریف لائیں تشریف لائیں تشریف لائیں. تشریف لائیں. اپنے آقا کو خوش آمدید نہیں کہو گے؟ جی آقا خوش آمدید. تمہیں نہیں معلوم یہ خلیفہ کے وزیر ہیں؟ جی میرے آقا. تشریف رکھیے تشریف رکھیے تشریف رکھیے میرے آقا. خوش آمدید. تشریف رکھیے. خوش آمدید. کیا کھانے کو دل چاہتا ہے میرے آقا؟ تمہارے آقا ہارون رشید یہاں سے ایک میل دور ہیں اور تمہاری طرف آ رہے ہیں. آپ کو اور خلیفہ کو میرے گھر میں خوش آمدید. ٹھیک ہے، خلیفہ کو کیا پیش کرو گے؟ میں اپنا دل اپنی جان خلیفہ پر قربان کر دوں گا. ہمیں تمہارا دل و جان نہیں بلکہ تمہارے دمبے چاہیے. یہ دمبے میرا ذریعہ معاش ہے سرکار. کیا کہا؟ ان میں سے ایک آقا کو تحفتاً نہیں پیش کرو گے؟ اللہ نہ کرے سرکار. او جب کہتا ہے اللہ نہ کرے تو اس کا مطلب ہے ایک دو نہیں سارے کے سارے قربان کرے گا. یعنی پھر ان میں سے ایک خلیفہ کے لیے ہے تمہاری طرف سے. لیکن میرے آقا. چپ، تم ایک ناقابل فراموش تحفہ واپس لوگے. دمبا تو تم نے خلیفہ کو دے دیا اور اب اپنے مہمان خلیفہ کے وزیر کو کیا دو گے؟ اے خدا کس جنجال میں پھنس گیا. بہلول کہاں ہو تم؟ مجھے اس مصیبت سے نجات دلاؤ. جواب کیوں نہیں دیتے؟ اپنا منہ کھولو، بات کرو، بتاؤ وزیر کو کیا تحفہ دو گے؟
अपने बीवी बच्चों का आज का खाना वजीर को दे दूंगा। वाह हो तुम पर, खलीफा को एक दुम्बा दे रहे हो और मुझे एक चरवाहे की गिजा। आप जो चाहते हैं मैं देने के लिए तैयार हूँ। दर हकीकत मुझे बकरी का गोश्त बहुत पसंद है। वो जो आपको पसंद है वो आपको जरूर मिलेगा मेरे आका, लेकिन आप मुझे भूल गए। ऐसा नहीं है, देखो अब इसके साथ कुछ रियायत करो। खलीफा को इसने एक दुम्बा दे दिया, मुझे एक बकरी। अब ये अपनी मुर्गी से चाहे तुझे जो भी दे और चाहे तो उसका पैसा भी ले। चलो मुझे कबूल है, बताओ एक दुम्बे की कीमत क्या होगी? 10 दिरहम। 10 दिरहम अवाम के लिए और 5 दिरहम खवास के लिए, और शहर के दारोगा को जो लोगों की खिदमत करता है उसको कितना देना होगा? मैं 3 दिरहम देने को तैयार हूँ। 1 दिरहम और इजाफा करने को तैयार है। घोड़े अब तुझे नहर करना होगा। लेकिन अभी तो मुझे तेरी बहुत जरूरत है। चल भाग निकल। अबा वाहब। रुको, काम है तुमसे। मुझे याद नहीं कि तुम मेरे पास आए थे। एक दफा, बस एक दफा मैंने एक मुर्गी ले ली। मुर्गी? चलो तुम्हें उसका गोश्त और पर मुबारक हो और वो सलामत रहे। लेकिन मैं उसके अंडों का क्या करूं? उसके अंडे किसी और की निगहदाश्त में हुए थे। तुम्हें ये किसने बताया है? मैंने ऐसे ही ख्याल किया था। ए मुजाहिम, तुमने नहीं बताया मुझसे क्या काम था। मुझे खुद एक जरूरी काम याद आ गया। मुझे यकीन नहीं आता जो तुम कह रहे हो अनफ। खुदा की कसम सच कह रहा हूँ, ऐसा ही हुआ है। क्या तुम यहाँ लोगों को दुम्बे बांटने के लिए बैठे हो? तो फिर तुम्हें बताओ मैं क्या करूँ, या वजीर को देना पड़ता या दारोगा को? होना तो ये चाहिए था कि तुम अपने जानवरों की हिफाजत अपनी जान से ज्यादा करो। अब तो बहुत देर हो चुकी है। नहीं, तुम खलीफा से उनकी शिकायत करो। औरत, अहनफ के हाथ खलीफा तक नहीं पहुँच सकते, चुपचाप इसको सहना पड़ेगा। जब तक वो जानवर वापस नहीं मिल जाते मैं चुप नहीं रहूंगी। कैसे वापस ले लूं, वो तो कबाब बन गए होंगे। उन्हें नुकसान का बदला देना होगा। ये कैसे हो सकता है? सुनो, एक हल है इसका। हल से तुम्हारा मतलब बहलोल है? हाँ बिल्कुल, बहलोल। इब्राहिम, मेरी मुर्गी और उसके अंडे कहाँ हैं? तुम उसके मालिक हो, तुम्हें खुद पता होना चाहिए। बात को मत घुमाओ, कहाँ है मेरी मुर्गी और उसके अंडे? वहीं जहाँ तुम छोड़ कर गए थे। लेकिन वहाँ पर नहीं है। ये तुम्हारी परेशानी। तुम ही वाहिद शख्स हो जिसे इस बारे में पता था। शायद किसी लोमड़ी ने खा लिया हो तुम्हारी मुर्गी। और वहाँ 20 से ज्यादा अंडे भी थे मेरे। शायद सांप निकल गया हो। क्या बकवास कर रहे हो, एक सांप 20 अंडे निकल सकता है क्या? क्यों नहीं, अगर भूखा हो तो इससे भी ज्यादा अंडे निकल सकता है। तुम झूठ का सहारा मत लो। इब्राहिम, मेरी मुर्गी और अंडे वापस कर दो, वरना काजी जुनैद से शिकायत करूंगा। पिछले कई महीनों से, कई हफ्तों से, और एक एक दिन गिनकर, एक एक घंटा गिनकर मैं इस मौजूद दिन का इंतजार कर रहा हूँ। जो इस आधी रात को दरवाजा खटखटा रहा है? फकीर हूं जो खाने का मोहताज है। खाना नहीं है घर पर। फिर आप मुझे थोड़ा सा गंदुम और रोटी दे दें। गंदुम और रोटी भी नहीं है मेरे पास, हत्ता के कतरा तेल भी नहीं है।
मैं खुद आ रहा हूँ। या अल्लाह, अहनव, तुम रात के इस पहर किस लिए यहाँ आए हो? एक जरूरी काम है तुमसे। मुझे तो ऐसा महसूस हो रहा है कि तुम दोबारा भिखारी बन गए हो। अगर तुम मेरी मदद नहीं करोगे तो मैं वाकई भिखारी बन जाऊंगा। एक मसला पैदा हो गया जिसने मेरा सुकून बर्बाद कर दिया है, इसलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ। गौर से सुनो अहनव, अकलमंद इंसान एक दफा नहीं दो दफा ठोकर खाता है, लेकिन तुम तो तीसरी दफा भी ठोकर खा गए हो। इसकी वजह मेरी बेवकूफी नहीं, बल्कि दरअसल मैं एक दूसरी मुश्किल में पड़ गया था। बताओ क्या मुश्किल है वो? मैंने सुना है कि आपका वजीर अपने घर को बेचना चाहता है। सही सुना है। उस घर को मैं खरीदना चाहता हूँ। तुम्हारे पास पैसे हैं? अगर मेरे पास पैसे ना होते तो मैं आपके पास नहीं आता। मुझे वो घर चाहिए। क्या वाकई तुम देना चाहते हो? हाँ वाकई मैं वो घर खरीदना चाहता हूँ। तुम अपना घर कितने में बेचोगे? 1,00,000 दिरहम है सरकार। मुझे ये सौदा मंजूर है। जाओ 1,00,000 दिरहम ले आओ। मुझे ये डर है कहीं अपनी बात से मुकर ना जाए। जब ये आमादा है तो ये अपनी बात से हरगिज नहीं करेगा। चलो खैर है इंशाल्लाह, जो भी इसने मांगा है वो लेकर आऊंगा। चल मेरे घोड़े। एक पूरा साल गुजर गया, महीनों के बाद महीने, दिनों के बाद दिन, घंटों के बाद घंटे गुजर गए। मैं इस मौत दिन का इंतजार कर रहा हूँ। आधी रात गुजर गई और तुम अभी तक जाग रहे हो? नींद मेरी आंखों से बहुत दूर चली गई है। सिर्फ एक मुर्गी और चंद अंडों के लिए? उफ़, क्या इससे बेहतर कोई सर्वतोमाल और दौलत हो सकती है? पूरा एक साल गुजर गया है, मैं एक एक दिन उंगलियों पर गिनकर गुजार रहा हूँ। एक के बाद दूसरा दिन मैं एक मौत दिन का बेचैनी से इंतजार कर रहा हूँ। कौन से दिन का वादा मुजाहिम? वो खुशकिस्मत दिन जब हमारी मुर्गी की अपनी दुकान होगी है, और फिर हर गुजरे दिन के साथ हमारी दौलत में इजाफा होता जाएगा। मुमकिन है तुम्हारी मुर्गी को लोमड़ी ने ही खा लिया। खामोश रहे ऐ औरत, मुझे पूरा यकीन है कि वो मुर्गी और अंडे उस चोर के पास ही हैं। मैं उसकी शिकायत करने जा रहा हूँ काजी के पास। मेरे साथ ज्यादा बहस ना कर वरना मैं। ये खलीफा हारून रशीद का अमामा है, क्या आप इससे इनकार करते हैं जनाब? हरगिज नहीं। ये खलीफा हारून का अमामा है और हम सब इसे पहचानते हैं, और इसे ये जुमे और ईदों के मौके पर पहनता है। आपके ख्याल में इसकी क्या कीमत होगी? इसकी कीमत बहुत ही कम है, यानी इसकी कीमत 50,000 दिरहम रखी है। इस कीमत से कम में हरगिज सौदा नहीं हो सकता। अब ये आका रशीद के अख्तियार में है, और ये जनाब हारून रशीद के सर की टोपी है जो ये सर पर पहनता है, जिसे ये हमेशा नमाज पंजगाना और कजा वक्त के वक्त इस्तेमाल करता है। तुम्हारे ख्याल में इसकी क्या कीमत होगी वजीर? मैं ये तुम्हें 40,000 दिरहम में दे दूंगा। बहुत कम कीमत है इसकी। ये पकड़े आका, और ये हमारे आका हारून रशीद के जूते हैं जो ये किसी खास मौके पर या खुतबा देते वक्त पहना करते हैं। क्या ऐसा नहीं आका? हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। चलो मैं इसकी कीमत और कम करता हूँ, आपको 30,000 दिरहम देता हूँ। इस तरह जमान मैंने आपको 1,20,000 दिरहम दे दिए। इसके बजाय 1,00,000 का घर ले रहा हूँ और 20,000 दिरहम बख्श रहा हूँ। अब तुम्हारे पास कोई और चारा नहीं। मेरे आका, क्या ये इंसाफ है? ऐ वजीर, तुमने ये मामला कबूल किया था, अब क्यों खलीफा की चीजें लेने में हिचकिचा रहे हो? ये सारे काम तो खुदा की मर्जी से होते हैं। तुमने जरूर कोई गलती की होगी। तुम अपनी इस गलती की इसलाह करो, या फिर अपना घर बैलूल के हवाले कर दो। मुझे इसका घर नहीं चाहिए, बस मुझे वो 6 दुम्बे चाहिए जो इसने उस गरीब चरवाहे से लिए हैं, और वो बेचारा बाहर खड़ा है। तुम्हारे इस वजीर ने उस गरीब चरवाहे के 2 दुम्बे गसब कर लिए, बस अब चरवाहे का नुकसान पूरा करना होगा। बहलूल को जो चाहिए इसे दे दो। अबा वहाब, मुझे बताओ तो सही, इन दुम्बों की क्या कहानी है? आखिर माजरा क्या है? मेरे आका, कहानी बहुत तवील है, मैं बाद में इसे सुनाऊंगा। यकीन से कहता हूँ कहानी सुनने के बाद इस वजीर की शान और इज्जत कम हो जाएगी। ऐसा नहीं है क्या?
मैं काजी के पास शिकायत करने जा रहा हूँ। वाह हो तुम पर, वो यकीनन तुम्हारे खिलाफ ही फैसला करेगा मज़ाहिम। फिर किसके पास जाऊँ? तुम्हारे ख्याल में इतने बड़े पेट वाले तो तुम ये उम्मीद रखते हो कि वो तुम्हारे हक में फैसला दे और कोई हिचकिचाहट महसूस ना करे? फिर तुम ही मेरी कुछ मदद करो साहब। आखिरी लम्हे तक मैं तुम्हारे साथ हूँ। इंतकाम का वक्त आ गया है इब्राहिम, मैं इंतकाम लूंगा तुमसे। आओ ये काजी जुनैद है, आओ इसके पास चलते हैं। मुर्गी तो मज़ाहिम ही की है लेकिन अंडे इब्राहिम के होंगे। आप तो जानते हैं आका, मज़ाहिम बेचारा एक गरीब आदमी है, यही मुर्गी और अंडे ही इसकी रोजी का जरिया है। यानी तुम चाहते हो कि मैं हक के खिलाफ कोई फैसला दे दूं? आप काजी मोहतरम हक को किसी भी सिफ्त में फेर सकते हो। लेकिन सिर्फ इस दफा साहब। याद रहे जनाब आली, मज़ाहिम मेरे खास दोस्तों में से है और दुनिया में लोग फैसले मसलहत की बुनियाद पर करते हैं। तो तुम मेरे फैसलों पर शक कर रहे हो साहब? मैं खुदा की पनाह मांगता हूँ, मैंने तो सिर्फ मुश्किल बयान की है और जानता हूँ कि सिर्फ आप ही हमारी मदद कर सकते हैं। वो तो ठीक है मगर मुझे आपके फैसलों पे कोई शक नहीं मेरे आका। जल्दी से जाकर इब्राहिम को मेरे पास ले आओ। चल मेरे घोड़े, चल जल्दी, चल चल जल्दी चल। यहाँ से फौरन चला जा पागल, तेरे यहाँ आने से रिस्क के दरवाजे बंद हो जाते हैं। दरवाजा? कौन से दरवाजे की बात कर रहे हो? क्या तुम मुझे भी अपनी तरह बेवकूफ समझ रहे हो जो मेरे साथ ऐसा मजाक कर रहे हो? मेरे रिस्क का दरवाजा वहाँ है जहाँ तुम खड़े हो। कैसे कैसे लोग इस दुनिया में दूसरों को पागल बनाते हैं और खुद अपने पागलपन से बेखबर है। मुझे बताओ जरार, तुम कब से यहाँ मुर्गियाँ बेच रहे हो? तुम तो ऐसे पूछ रहे हो जैसे तुम इस जगह के मालिक हो। और तुम भी तो मालिकों की तरह जवाब दे रहे हो, और फिर दरवाजा भी बना दिया तुमने यहाँ पर। क्या मतलब है तुम्हारा वो पागल? हाँ पागल वो है जो ये सोचता है कि यहाँ पर मुर्गियाँ रखने से ये जगह उसकी हो गई। चल मेरे घोड़े। हाँ तो क्या कहते हो तुम? मोहतरम काजी साहब, जब मज़ाहिम इन मुर्गियों को मेरे पास लाया था तो ये चूजे थे, मैं इन्हें अपने घर रखने पर तैयार न था। मैंने बहुत मुश्किल से रजामंदी जाहिर की और इन्हें खूब अच्छी तरह खिला पिला कर बड़ा किया, और ये जब बड़े हुए तो इन्होंने अंडे देना शुरू कर दिए। मुर्गियों को अभी भी रखा हुआ है लेकिन उनके अंडों को अपने लिए उठा लिया है। आप खुद बताएं काजी साहब, क्या मुझे इतना भी हक हासिल नहीं कि मैं जिसने इनको खिला पिला कर इतना बड़ा किया उनसे कोई फायदा हासिल कर सकूं? यानी तुम अपने आप को खुद ही दूसरों के अम्वाल गसब करने का हक दे रहे हो इब्राहिम? लेकिन दूसरों को भी मेरी चीजों पर हक नहीं है ना? इन मुर्गियों को हक है कि ये जहाँ चाहे रहें और जहाँ इनका दिल चाहता है ये खाएं और पिएं, लेकिन फिर भी अपने मालिक की होकर रहें। मैं बचपन से बगदाद में रहा हूँ लेकिन इसके बावजूद लोग मुझे गुरगान का रहने वाला समझकर बुलाते हैं, क्योंकि मैं गुरगान में पैदा हुआ हूँ और हर इंसान को अपनी जाय विलादत की जगह पर लौटना है। तुमने उनसे क्या कहा? मैंने उससे कहा अगर मेरी मुर्गी को कुछ हो गया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। फिर उसने क्या कहा? कहने लगा मुर्गी तो शुरू से ही मेरे घर में रह रही थी। फिर तुमने उससे क्या कहा? मैंने उससे कहा काजी के हुक्म को दिमाग में रखो जिसमें उसने कहा है कि मुर्गी चाहे जहाँ खाए पिए और रहे, आखिरकार वो अपने मालिक की ही मलकियत होती है। दरअसल साद, जब मैंने देखा कि तुम्हारे पास सौदा लेने के बाद उसके पैसे भी हैं तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। बहरहाल ये बताओ कि तुम्हें मेरा फैसला कैसा लगा साद? क्या बात है मेरे आका,
आप हमेशा से सच बोल रहे हैं। एक बात का मुझे पूरा यकीन है साहब, जब मुजाहिम की मुर्गियाँ और बड़ी होंगी तो वो खुद ही समझ लेगा कि मैंने सही फैसला सुनाया है, क्योंकि वो सारी की सारी मुर्गियाँ हमारी होंगी। मुझे यकीन है आगा कि मुर्गियाँ जब और बड़ी होंगी तो वो खुद चल कर आपके पास आएंगी और आपका शुक्रिया अदा करेंगी। मेरी जमीन मुजाहिम की मुर्गियों का घर बन चुकी है और वो मेरे पास मौजूद एक जगह पर खाती पीती रहती हैं। इस सिलसिले में तुम्हारे पास कुछ मदद के लिए आया हूँ कि वो जो कुछ नाइंसाफी मेरे साथ कर रहे हैं तुम उनके फरेब का जवाब देने के लिए कोई तरीका मुझे बताओ। मैं कोशिश करूंगा। मैं जानता हूँ कि तुम मुझे नाउम्मीद नहीं करोगे अबाब। दो दुम्बे लेने के पैसे होंगे तुम्हारे पास? नहीं मेरे दोस्त, पैसे तो नहीं है, लेकिन बताओ तो सही मुझे दुम्बे किस लिए चाहिए तुम्हें? वो मुझ पर छोड़ दो, मैं कुछ सोच कर तुमसे बात करूंगा। देखो क्या लाया हूँ मैं, हमारी मुर्गी के दिए हुए अंडे। ये तो इब्राहिम के घर पर पली हुई मुर्गियों के अंडे हैं। ये अंडे हरगिज़ उसके नहीं बल्कि हमारे हैं, काजी ने भी फैसला दिया है। लेकिन मैं यकीन नहीं कर सकती। अफसोस है तुम पर है औरत, तुम्हें काजी के हुक्म पर भी शक है। मेरी मुर्गी और उसके चूजे कहीं भी रहें, कहीं भी खाएं पिए, उन पर सिर्फ मेरा हक है। या अल्लाह मुझे सीधी राह पर चलने की हिदायत फरमा और मुझे सेहत अता फरमा। मैं अपने काम तेरे सुपुर्द करता हूँ। ऐ सब रहम करने वालों से ज्यादा रहीम, ऐ सब मेहरबानों से ज्यादा मेहरबान मेरे रब, मेरी मदद फरमा ताकि मैं मजलूम के हक को जालिम से छीन कर उसके जुल्म से निजात दिलाऊं। बेशक तू ही है जो हर किसी की दुआ को सुनता है, हर किसी की इल्तिजा को सुनता है। तुझे मोहम्मद और अहले बैत मोहम्मद का वास्ता। या अल्लाह तेरा शुक्र है। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? लाओ ये रस्सी, मुझे पकड़ाओ। जाओ, चले जाओ यहाँ से। अपने घर को बताओ क्या हुआ मेरे घर? बहलू क्या हुआ? वो तुम्बों को लाकर आपके बाग के फूल पौधे खिला रहा है। हाय मेरे खुदा, हाय मेरे खुदा, हाय मेरे खुदा। आपने देखा इस पागल ने मेरे घर में क्या किया है? इसने मेरी इजाजत के बगैर मेरे घर में तुम्बों को लाकर मेरे बाग के तमाम फूल पौधे खराब कर दिए हैं। उस घर का मालिक मुख्तार बनकर इसने वहाँ तुम्बों को लाकर रख दिया है। दुम्बों का मालिक और मुख्तार होने के नाते मैं जब चाहूं और जहां चाहूं इन्हें ले जा सकता हूं। ये मेरी मर्जी और मेरा हक है। मेरी बात गौर से सुनो, अगर तुमने उन दुम्बों को दोबारा मेरे घर की सैर कराई तो मैं उन दोनों दुम्बों पर कब्जा कर लूंगा। अच्छा ये बताओ किसने तुम्हें मेरे साथ ऐसा करने का कहा है? मैंने अपने बाग के फूल पौधों का नुकसान पूरा करने के लिए ऐसा कहा है।
कैसे काजी हो तुम? मेरे दुम्बों को तुम अपने घर में आने की इजाजत नहीं देते, लेकिन मज़ाहिम की मुर्गियों को इब्राहिम की जमीन पर रहने की इजाजत दे देते हो। मैं ऐसा कर सकता हूँ, यानी मैं ऐसा कर सकता हूँ। यही मैं ऐसा कर सकता हूँ। तुम्हें लोगों के लिए कानून और शरीयत के मुताबिक फैसला देना चाहिए, ना कि अपनी मर्जी के मुताबिक। ठीक है, मैं उस पहले वाले फैसले को बातिल करा देता हूँ। क्यों क्यों आप अपने हुक्म को बातिल कर रहे हैं जनाब काजी? मेरा फैसला अब यह है कि उन मुर्गियों और अंडों में से आधा हिस्सा मज़ाहिम का और आधा हिस्सा इब्राहिम का होगा। क्या तुम दोनों इस तरह राजी हो? हाँ जनाब, हाँ हाँ। अब तुम दोनों जा सकते हो। चले जाओ, अब तुम दोनों जा सकते हो। हाँ बताओ वो दुम्बे, क्या मामला है ये बाबा? दुम्बों का मालिक यही बैठा है, अगर चाहूँ तो क्या उनमें से एक दुम्बा तुम्हें दे सकता हूँ या नहीं? तुम दोनों बेहतर जानते हो, मैं चलता हूँ। चल मेरे घोड़े। क्या वाकई तुम उन दुम्बों के मालिक हो? बाबा बाबा, अगर वाकई तुम ही हो तो बहुत अफसोस है तुम पर। क्या तुम बहलोल से मिले हुए? नहीं, बल्कि मैं तो आपके फायदे की सोच रहा था। हाँ, मैं तो उस इत्तेफाक से डर रहा हूँ जो शायद आपके साथ पेश आ जाता। हाँ, तुम किस खतरनाक इत्तेफाक की बात कर रहे हो ऐसा? ये लोग आपकी शिकायत काजी उल कुज़्ज़ात से करते, और फिर वो तो मेरे लिए मलकुल मौत बन गए हैं, यानी अबा वहब और काजी उल कुज़्ज़ात इब्ने सकीत।